एक ऐसा रहस्यमय कुआं जहां से आज भी आती है चीखने और चिल्लाने की आवाज। यह रहस्यमय कुआं उत्तर प्रदेश के चकवाड़ गांव में स्थित है। महाभारत काल में चकवाड़ गांव को चक्र नगरी के नाम से जाना जाता था। वनवास के दौरान पांडवों ने इस चक्र नगरी में एक ब्राह्मण के घर में शरण ली थी। उस समय गाँव में बकासुर राक्षस का आतंक था, जो हर रोज एक घर से बलि मांगता था। जब ये बात पांडवों को पता चला तो भीम ने उस राक्षस को ललकारा और दोनों में युद्ध हुआ। फिर भीम ने बकासुर को बंधक बनाकर उसकी नाक में लोहे के कड़े से नाथ डाल दी और उसे जकड़कर कुएं में फेंक दिया था। इसके बाद उस कुएं को उस समय बंद कर दिया गया और तब से शैतान इस कुएं में कैद है और आज भी इस कुएं से चीखने और चिल्लाने की आवाजें आती है। लोगों का कहना है कि इस कुएं में मौजूद राक्षस आज भी बलि मांगता है और उन्हें इस बात का भी डर है कि कहीं यह राक्षस आजाद न हो जाए। दोस्तों, एक लाइक जरूर करें और कमेंट्स में हर